दोस्तों, हर साल बाढ़ से करोड़ों का नुकसान और हजारों जिंदगियां खतरे में पड़ती हैं। लेकिन अगर हम एआई का इस्तेमाल करें तो इस समस्या को काफी हद तक कम किया जा सकता है। सोचिए, एक ऐसा स्टार्टअप जो एआई पावर्ड फ्लड प्रिडिक्शन सिस्टम बनाता है। यह सिस्टम सैटेलाइट डेटा, वेदर रिपोर्ट्स और नदी के वाटर लेवल सेंसर्स को एनालाइज करके 7 से 10 दिन पहले ही एक्यूरेट फ्लड वार्निंग दे सके। सिर्फ इतना ही नहीं, एआई ड्रोन नेटवर्क बाढ़ वाले इलाकों का रियल टाइम मैप बनाकर राहत सामग्री और रेस्क्यू ऑपरेशंस को तेजी से पहुंचाएगा। ऐसा स्टार्टअप न केवल जिंदगियां बचाएगा, बल्कि सरकार और इंश्योरेंस कंपनीज का करोड़ों रुपए का नुकसान भी रोक सकता है। यही है फ्यूचर टेक फॉर डिजास्टर मैनेजमेंट 5।